आप सभी को मेरे चैनल में स्वागत है। मैं आपको बताऊंगा कि अपने नाम से कैसे टोन बनाएं अपने नाम का, वो भी किसी दूसरे की आवाज़ में। सबसे पहले हमको क्रोम में जाना पड़ेगा। चलिए हम क्रोम में चलते हैं। लेकिन क्रोम में मैं यहाँ पहले लिख के रखा हूँ, तभी हम इसको टेक्स्ट ऑफ साउंड आपको सिर्फ लिखना है, लिख के गूगल में सर्च करना तो आपको आ जाएगा। चलिए हम इसको सबसे नीचे जो इसमें सर्च हो चुका है, चलिए मैं नीचे आया हूँ। जो ये देख रहे हैं सबसे नीचे में लिखा है साउंड ऑफ टेक्स्ट लिखा है, इस पर हम डाउनलोडिंग, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। देखिए खुल गया। जो यहाँ पर आप ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पर अपना नाम लिख सकते हैं। अपना नाम को बना रहे हैं, अपने नाम को लिख रहे हैं। जैसे मैं अपना नाम लिखने जा रहा हूँ, अपना नाम लिख दिया यहाँ पर। मैं कुछ भी लिख देता हूँ, जैसे ऐसे मैं यहाँ पर लिख दिया हूँ। हमको इंग्लिश में करना है कि हिंदी में, जो आपको करना है लैंग्वेज में जाके अपना भाषा लगा सकते हैं। जैसे मैं हिंदी लगाता हूँ, यहाँ सबमिट पे क्लिक कर देंगे। देखिए ये बन चुका। Chandali 73980. इसके बाद अब क्या करना है, आपको एक ऐप डाउनलोडिंग करना है। वो ऐप दिखा दे रहे पहले, फिर आप कन्फ्यूज़न में आ जाएंगे। काट देते हैं। चलिए हम प्ले स्टोर में चलते हैं। तो यहाँ पर हमको लिखना पड़ेगा ई ये सबसे ऊपर जो है इस पर क्लिक करना पड़ेगा आपको। इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा, मैं डाउनलोड करके रखा हूँ। इसके बाद में जहाँ पर गए थे वहाँ पर जाएंगे पहले क्रोम में, तो यहीं से अपना क्रोम में चल जा रहा है। जो आप ये बना हुआ है इसको आप सेव कर लीजिए, तो मैं सेव करने जा रहा हूँ। इसको अब डाउनलोड करना पड़ेगा। देखिए डाउनलोड होने लगा। देखिए डाउनलोड हो चुका। हम इसको ओपन कर देंगे, ओपन में क्लिक कर देंगे। Chandali 73980. ये मेरा डाउनलोड हो चुका। हम कैसे बनाएंगे, इसमें सॉन्ग कैसे डालेंगे, ये आप देखिए। ये डाउनलोड हो चुका, हम इसको पूरा काट देते हैं। तो जो हम डाउनलोड किए हैं इस पर हम जाएंगे। कहाँ पर है, देखिए यहाँ पर है। तो इसको खोल दे रहे हैं। ये खुला, इसको डाउनलोड किया हो अभी जस्ट। तो डाउनलोड के ऐसे करेंगे हम इसके बारे में हमको मालूम है, हम इसको एस्केप कर देंगे। जो वहाँ पर प्लस का निशान आप देख रहे हैं ऊपर, वहाँ पर आप क्लिक करके अपना सॉन्ग लगा सकते हैं। इसे मैं लगाने जा रहा हूँ। कौन सा,
इसको लगा दिया। हमको यहाँ पर अपना सॉन्ग लगाए जो अब आपने जो बनाए हैं अपने नाम का, उसको यहाँ पर लगाएंगे। ऐसे यहाँ पर क्लिक करेंगे, जो बनाए इसको हम ढूंढने दें कहाँ पर है। चलिए मैं आपको दूसरा कुछ लगा कर दिखा दे रहा हूँ, आप समझिएगा। इसे मैं ये लगा दिया। देखिए हम इसको सॉन्ग चालू कर हम अपना फोन चाहिए चांद अली। तेज आ रहा है, इसमें मैं आपको दे रहा था। क्या करेंगे, इसका जो गाना है इसको आवाज़ थोड़ा धीमा कर देंगे इसका। देखिए मेरा ये सेव हो रहा है जो मैं बनाया है। देखिए मेरा सेव हो चुका है। अपना कुछ भी इसका नाम दे दे रहा हूँ, टाइटल। इसे मैं इसका नाम दे रहा हूँ चांद। नाम दे दिए थे दूसरे में, दे दिया। कुछ भी दे दे रहे हैं। वैसे